السلام عليكم ورحمة الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق مالک مربی اور منتظم ہے. ہم اسی کی تعریف کرتے ہیں, اس سے مدد طلب کرتے ہیں اور اسی سے بخشش طلب کرتے ہیں. اپنی نفس کی شرارتوں اور اپنے برے اعمال سے اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. جسے اللہ راہ دکھائے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, اور جسے وہ دھتکار دے ہدایت نہ دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, وہ اکیلا ہے, کوئی اس کا شریک نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. حمد اور صلوات کے بعد, یقیناً تمام باتوں سے بہتر بات اللہ کی کتاب ہے, اور تمام طریقوں سے بہتر طریقہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, اور تمام امور میں سے, کاموں میں سے برے کام دین کے اندر خود ساختہ بدعات کے کام ہیں, نکالے ہوئے کام ہیں, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی کا انجام جہنم ہے. معزز سامعین کرام, آج انشاءاللہ تعالی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 130 سے کلاس رہے گی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت قرآن کو ہمیں صحیح معنوں میں, یعنی قرآن کو خود قرآن سے, قرآن کو صحیح احادیث کی روشنی میں اور صحابہ اکرام کے فہم کی روشنی میں ہمیں سمجھنے, اس پر ایمان لانے اور اخلاص کے ساتھ عمل کر کے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے اللہ, ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے. اے اللہ, ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے کہ وہ ہمیں تیرے کلام سے دور کر دے, تیرے دین سے دور کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. اس عظیم کام کو ہم اللہ رب العزت کے نام سے شروع کرتے ہیں جو بڑا مہربان ہے اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, بڑھا چڑھا کر سود نہ کھاؤ, بڑھا چڑھا کر سود نہ کھاؤ یعنی انٹرسٹ بیاج نہ کھاؤ. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, یعنی یہ ایسا جرم ہے کہ اس کی گرفت, اس کی پکڑ بڑی سخت ہے. اس لیے فرمایا اللہ سے ڈرو. لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ, نجات پاؤ, یعنی فلاح اور کامیابی رک سکتی ہے. اس تعلق سے سورہ بقرہ آیت نمبر 288 سے 279 تک, 278 سے 279, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, اور سود میں سے جو باقی ہے اسے چھوڑ دو, جو سود باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو اگر تم مومن ہو. پھر اگر تم نے یہ نہ کیا تو اللہ اور اس کے رسول کے طرف سے بڑے جنگ کا اعلان سن لو. اگر تم ایمان والے ہو تو تم سود کو چھوڑ دو, اور اگر یہ نہیں کیا تو اللہ رب العزت نے اعلان جنگ کیا ہے, اور حشر کے میدان میں اللہ رب العزت اعلان کرے گا کہ آ جا اب مجھ سے لڑنے کے لیے. اللہ اکبر, اللہ سے جنگ کی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا اس کی مخلوق میں سے. تو یہ ایسا جرم ہے انسانیت کا, جبکہ اللہ رب العزت نے, دیکھیں آپ جب سے چوتھا پارہ شروع ہوا ہے, کہ انفاق کرنے دینے کے تعلق سے اللہ رب العزت فرمائے کہ تم اونچے مقام پہ نیکی کے نہیں پہنچ سکتے اس وقت تک جب تک اپنی محبوب ترین چیز اللہ کے راہ میں قربان ہے. تو یہ قربان کرنا, دینا اللہ کے راستے میں تو دور کی بات ہے, جو حاجت مند ہے, جو ضرورت مند ہے, اسے اپنی دولت دے کر کے ان سے زیادہ لینا, یہ اللہ کے نزدیک اتنا زیادہ ناپسندیدہ عمل ہے کہ اللہ رب العزت ایسے شخص سے اعلان جنگ کرتا ہے. اور آگے اللہ نے فرمایا, اور اگر توبہ کر لو تو تمہارے لیے تمہارا اصل مال ہے, نہ تم ظلم کرو گے اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا. اگر تم نے ظلم نہیں کیا تو تم پر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سونا سونے کے بدلے میں, چاندی چاندی کے بدلے میں, گندم یعنی گیہوں گیہوں کے بدلے میں, جو جو کے بدلے میں, کھجور کھجور کے بدلے میں, نمک نمک کے بدلے میں, یہ تمام اشیاء برابر ہے, نقد بہ نقد یعنی فروخت کی جائے گی, یہ ساری چیزیں برابر برابر دی جائیں گی. جیسے کسی کو ضرورت ہے اگر پیسے کی تو وہ پیسہ جب واپس کرے تو اتنا ہی کرے, کسی کو گیہوں کی ضرورت ہے تو وہ لے لے لیکن جب واپس کرے تو اتنا ہی کرے. جیسے عام طور پہ گاؤں وغیرہ میں ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے یہاں چینی نہیں ہے, مہمان آ گئے,
तो वो किसी से लेने के लिए गया किसी रईस के पास, तो वो ये कहे कि मैं नहीं दूंगा, और उस शक्ल में दे कि मैं दे तो रहा हूं एक कप, लेकिन सवा कप तुम्हें वापस करना हो, एक गिलास सवा गिलास तुम्हें वापस करना हो, या ये कहे कि मुझे दे दो मैं इससे बढ़ा करके तुम्हें दूंगा, तो उसके ताल्लुक से फिर जो ज्यादा ले या ज्यादा दे, मतलब इन चीजों में से कोई चीज दे करके और उसके एवज उससे ज्यादा ले रहा है, पैसे दे करके ज्यादा ले रहा है, गेहूं दे करके ज्यादा ले रहा है वापस, खजूर दे करके ज्यादा ले रहा है, तो फिर जो ज्यादा ले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो ज्यादा ले और ज्यादा ले, तो उसने सूद का सूद को लिया, उसने सूदी कारोबार किया, सूद लेने वाला और देने वाला गुनाह में दोनों बराबर के हिस्सेदार, लेने वाला भी उतना गुनहगार और देने वाला, यानी लेने वाला भी अल्लाह रब्बुल इज्जत से ऐलान जंग है उसके लिए, अल्लाह ने उसके लिए ऐलान जंग किया, और देने वाले को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐलान किया। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस थी, हदीस नंबर 1584। एक दूसरी हदीस में आता है कि लेने वाला देने वाला लिखने वाला और दो गवाह ये सब बराबर के हिस्सेदार, और इसके ताल्लुक से हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आगे चलें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूद के बाद फरमाया, ये लोगों जो ईमान लाए हो बढ़ा चढ़ा कर सूद ना खाओ, और अल्लाह ताला से डरो, तकवा इख्तियार करो ताकि तुम निजात पाओ। आगे अल्लाह फरमाया वत्तकू, फिर वही लफ्ज, और उस आग से डरो जो काफिरों के लिए तैयार की, तो क्या इसमें मोमिन नहीं जाएंगे? वो मोमिन भी जिन्होंने ऐसे बड़े गुनाह किए हैं जिन गुनाहों को अल्लाह ने माफ नहीं किया, तो वो भी जहन्नम में जाएंगे, लेकिन हमेशा नहीं रहेंगे, एक खास वक्त तक जब तक अल्लाह सुभान व तआला उनको चाहेगा जहन्नम में दाखिल। और ये जहन्नम कैसी? ये वो जहन्नम जिस जहन्नम से हर ईमान वाले ने पनाह मांगी, ये वो जहन्नम जो इस आग से 69 गुना तेज है, ये वो जहन्नम जो खाल को उधेड़ करके रख देगी, जिस्म को जला करके राख कर देगी, लेकिन मौत भी मौत नहीं आने वाली। इस जहन्नम के ताल्लुक से सूरह निसा आयत नंबर 168, 169, 168, 169, बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया और जुल्म किया, अल्लाह कभी ऐसा नहीं कि उन्हें बख्श दे, अल्लाह उन्हें कभी नहीं बख्शेगा, और ना ये कि उन्हें किसी रास्ते की हिदायत दी जाएगी सिवाय जहन्नम की राह के, जिसमें वो हमेशा हमेश रहेंगे। तो ये जहन्नम के लिए ताल्लुक से अल्लाह ने फरमाया कि उस जहन्नम में हमेशा हमेश रहेंगे। कौन है जहन्नमी? जिसने कुफ्र किया, यानी जिन चीजों के साथ ईमान लाया जाता है, अल्लाह की वहदानियत पर ईमान, अल्लाह के फरिश्तों पे, अल्लाह की किताबों पे, अल्लाह के नबियों पे, तकदीर पर, अच्छे बुरी दिन जिंदगी पे तकदीर पर, तो जिसने इसका इनकार किया, अल्लाह की वहदानियत का इनकार किया, आखिरत का इनकार किया, नबुव्वत का इनकार किया, किताबों का इनकार किया, तो वो है कुफ्र करने वाला काफिर। तो जिसने कुफ्र किया, अल्लाह सुभान तआला ने उसने फरमाया कि बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया और जुल्म किया, अल्लाह कभी ऐसा नहीं कि उन्हें बख्श दे, अल्लाह उन्हें कभी नहीं बख्शेगा, यानी वो अगर इस हालत में मर गए तो अल्लाह सुभान तआला उन्हें नहीं बख्शे, और ना ये कि उन्हें किसी रास्ते की हिदायत देगी सिवाय जहन्नम के रास्ते की, जिसमें वो हमेशा हमेश रहेगी, और ये हमेशा से अल्लाह पर बहुत आसान है। दूसरी जगह सूरह तौबा आयत नंबर 61 में अल्लाह ने फरमाया, 68 में, अल्लाह ने मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों और काफिरों से जहन्नम की आग का वादा किया। किसने वादा किया? अल्लाह सुभान व तआला, जो वादे के खिलाफ नहीं करता, उसमें वो हमेशा रहेंगे, वही उनके लिए काफी है, और अल्लाह ने उन पर लानत की है और उनके लिए हमेशा रहने का अजाम है। अल्लाह ने उन पर लानत की है और उनके लिए हमेशा रहने का अजाम। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सबको कुफ्र से बचाए। कुफ्र और ईमान के बीच में जो फर्क है, यानी जहन्नमियों के लिए, सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और जहन्नमी जहन्नम में दाखिल कर दिए जाएंगे, तो अल्लाह ताला फरमाएगा, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो, उसे जहन्नम से निकाल, तो तमाम निकाल लिए जाएंगे। देखिए, राई के दाने के बराबर भी अगर ईमान होगा तो अल्लाह सुभान व तआला उसे हुक्म देगा कि, इससे यह पता चला कि ईमान वाला भी अगर गुनहगार है और ऐसा उसने गुनाह किया है जिस गुनाह को अल्लाह अगर चाहे तो माफ कर दे और चाहे तो माफ ना करे, उसके बावजूद उसे जहन्नम में डाला जाएगा, लेकिन ईमान ऐसी कीमती नेमत है कि वो अपनी सजा को भुगतने के बाद कभी ना कभी अल्लाह सुभान व तआला उसे ऐलान फरमाएगा कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान है, उसे जहन्नम से निकाल लो, तो उसे निकाल दिया जाए। यह है ईमान की बरकत। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 6560। अभी तक हमने दो बात देखी, किरबा यानी सूद से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मना फरमाया और तकवा इख्तियार करने का कहा, और इसी के ताल्लुक से अल्लाह ने फरमाया कि तुफ्लिहून, ये लोग हैं फलाह पाने वाले जो ये तकवा इख्तियार करें अपनी गिज़ा के ताल्लुक से। और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खबर दी कि जो कुफ्र करता है, जो अल्लाह के अहकाम का इनकार करता है, अल्लाह सुभान व तआला उसे जहन्नम की आग के अंदर दाखिल करेगा और वो उसके अंदर हमेशा हमेशा रहेगा कुफ्र के साथ इस दुनिया से अगर वो चला गया। आगे आयत नंबर 132 में अल्लाह ने फरमाया, वा अतीउल्लाह
والرسول اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اللہ کی اطاعت اللہ کے رسول کی اطاعت اصل میں تو یہ اللہ ہی کی اطاعت لیکن الگ الگ اسے بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت جبکہ احکام دونوں اللہ ہی رب العزت. یہاں سمجھانا مقصود ہے کہ اللہ کی اطاعت حکم اللہ نے جیسا نازل کیا ویسے کی ویسی انہی الفاظ کے ساتھ انہی عبارت کے ساتھ جو قرآن کے اندر محفوظ ہو گیا اور حدیث جو اسے سمجھایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جو حدیث ہے. تو قرآن اور حدیث قرآن اور رسول اللہ کی سنت کی اطاعت کا اللہ رب العزت نے بار بار حکم دیا دو حکم اطیع اللہ و اطیع الرسول اور فرمایا لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اور یہ رحم کیا ہے امام مسلم نے ایک حدیث لائے جس میں پتا چلا کہ رحم اللہ کی جنت ہے مسلم شریف حدیث نمبر 2846. تو جنت میں دخول جنت میں داخلہ اللہ رب العزت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ یعنی قرآن اور حدیث پر عمل کے ساتھ قرآن اور صحیح حدیث کے عمل کے ساتھ. آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا اور اس جنت کی طرف دوڑو. ہم کس کی طرف دوڑ رہے ہیں؟ ہم دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں دنیا کو حاصل کرنے کے لیے اس کے پیچھے دوڑ جو باقدر مقدر ہے جو دنیا جس دنیا کے پیچھے ہم دوڑ رہے ہیں جو باقدر مقدر ہے ہم کتنا ہی دوڑ لیں کتنا ہی صبح سے شام تک اس دنیا کو حاصل کرنے کے لیے لگے رہے اپنی جوانی اس میں خرچ کرتے ہیں اپنا بڑھاپا اور اپنی ساری زندگی ہم اس پہ خرچ کرتے دن اور رات اپنی ذہنی صلاحیت اپنی طاقت اپنا وقت اس میں لگا لیں لیکن یہ دنیا باقدر مقدر ہے ہم اس میں کتنا ہی خرچ کر لیں اتنا ہی حاصل ہوگا جتنا اللہ رب العزت نے لکھ چکا ہے. جتنی دولت اللہ نے لکھی ہے جتنی شہرت اللہ نے لکھی ہے جتنی عزت اللہ نے لکھی ہے اس سے ہم ایک لمحہ بھی زیادہ ایک ذرہ بھی ہم زیادہ حاصل نہیں کر سکتے لیکن آخرت باقدر مقدر ہے اس کے لیے دوڑ دھوپ کرنا ہے اس کے لیے جدوجہد کرنا ہوگا اس کے لیے کوشش کرنی ہوگی. اور ہمارا معاملہ الٹا ہے کہ جو باقدر مقدر ہے اس کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور جب وہ باقدر مشقت ہے اس کے ہم نے یہ سمجھایا کہ یہ باقدر مقدر ہے. اللہ رب العزت نے یہاں واضح طور پہ بیان کیا اور اپنے رب کی بخشش اور اس کی جنت کی طرف دوڑو. اور وہ جنت کیسی؟ یہ دنیا اگر ہمیں مل بھی جائے تو کب تک کے لیے ہوگی اور کتنی دنیا ملے گی اور کتنی دنیا حاصل کرنے کی طاقت ہے ہمارے. لیکن جس جنت کا رغبت دلائی جا رہی ہے جس جنت کے تعلق سے اللہ رب العزت کی طرف سے حکم آ رہا ہے وہ جنت کی وسعت کے تعلق سے اللہ نے فرمایا وجنات ارضھا سماوات والارض اللہ جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر اور عدت للمتقین. لیکن یہ کس کے لیے ہے؟ یہ ان کے لیے ہے جو متقین ہیں. تو اس جنت کی طرف فکر کریں جو بقدر مشقت ہے اس کے لیے دوڑیں یعنی راستے اور وسائل کو تلاش کریں کہ کون سے راستے ایسے ہیں جو اللہ کی خوشنودی کے ہیں کون سے راستے ایسے ہیں جو اجر و ثواب کے ہیں کون سے راستے ایسے ہیں جو ہمیں جنت سے قریب کرنے والے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے قریب کرنے والے. اور وہ جب راستے ہمیں مل جائیں وہ ذرائع جب ہمیں مل جائیں تو اس کو عمل کرنے کے لیے جلد بازی کر نیکی کے کام میں جلد بازی کر اور اس کا بدلہ ایسی جنت ہے جس کی وسعت جس کی لمبائی اور چوڑائی اتنی ہے جیسی یہاں سے آسمان زمین و آسمان کے برابر. لیکن یہ متقیوں کے لیے تیار کی. تقویٰ کیا؟ تقویٰ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہر نافرمانی کا ڈر. اور یہ تقویٰ کیسے آئے گا؟ تقویٰ آئے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جتنا ہم جانیں گے اس کی رحمت کے بارے میں اس کی مغفرت کے بارے میں اس کے انعامات کے بارے میں اس کے اکرام کے بارے میں جتنا ہم اللہ کو جانیں گے اتنی زیادہ اس سے محبت پیدا ہوگی اور اس کی نافرمانی کا ڈر پیدا. جتنا زیادہ ہم اس کی پکڑ کو اس کے غضب کو جانیں گے اتنا زیادہ ہم ڈریں گے اس کی نافرمانی سے. ایک نسخہ نوٹ کریں جو اللہ کی معرفت سے ہی حاصل ہوتا ہے کہ ہم اس حال میں جیئیں اس حال میں رہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں دیکھ رہا ہے. تقویٰ آئے گا جس کی پریکٹس جلد ہی رمضان المبارک میں کرائی جاتی ہے اللہ کی طرف سے. اور رمضان کا مہینہ ہی آتا ہے اس لیے تاکہ تم لعلکم تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو. تم رمضان روزے فرض کیے گا تم سے اور تم سے پہلے لوگوں پہ تاکہ تم متقی بن جاؤ لعلکم تتقون. کہ ہم اس حال میں جب بندہ روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو اس حالت میں ہوتا ہے کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے. کمرے کے اندر بیٹھا ہوا پیاس بہت تیز لگ رہی ہے پانی کا گلاس سامنے کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن اسے پتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ. تو ہم اس حال میں جینے لگے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں دیکھ رہا ہے. جب موبائل ہمارے پاس ہے کسی کو ہم میسج کر رہے ہیں فیس بک چالو ہے کسی سے ہم بات کر رہے ہیں کسی سے ہم لین دین کر رہے ہیں پڑوسی سے بات کر رہے ہیں اشتہاروں سے بات کر رہے ہیں ایک ذہن ہمارا یہ ہو کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ وہ ہمیں سن رہا ہے وہ ہمیں جان رہا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ تقویٰ پیدا. یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ اپنے رب کی بخشش کے اور اس کی جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے جو پرہیزگاروں کے لیے تیار کی. کس دنیا کی طرف دوڑ رہے؟ وخیر دنیا اس جنت کے سامنے جس دنیا کے تعلق سے اللہ نے فرمایا
कि अल्लाह के नजदीक इसकी वक्त मच्छर के पर के बराबर। अगर इस दुनिया की वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास होती तो अल्लाह अपने नाफरमान को कुफ्र करने वालों को एक घूंट पानी भी न पिलाता। इस दुनिया की वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ जा रहे हैं, किसी शख्स ने अपने घर के मरे हुए बकरी के बच्चे को बाहर फेंक, आपने उसके कान को पकड़ करके उठाया और कहा सहाबा से कि तुम में से कौन इसको लेना पसंद, कौन तुम में से दो दिरहम में इसको लेना पसंद करेगा। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, ये मरा हुआ बकरी का बच्चा है, हमें से कौन इसको लेना पसंद करेगा। आपने फरमाया कि अल्लाह के नजदीक इस दुनिया की कीमत इस बकरी के बच्चे के बराबर भी नहीं है। इस दुनिया के पीछे हम बेतहाशा भाग, ना हमें हलाल और हराम का शऊर है और ना हासिल करने की उसको कोशिश, बस हाय दुनिया, और वो दुनिया भी हमें हासिल नहीं हो रही। क्या हासिल हो गई देख लें आप, इस दुनिया के अंदर क्या है हमारी इज्जत, लोगों के नजदीक क्या है हमारी शोहरत, क्या मिला है हमें, तो ये बाकदर मुकद्दर है। फिर तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ऐसे काम की तरफ हम दौड़े जो अल्लाह रब्बुल इज्जत से करीब करे, जन्नत के करीब करे। ये जमीन और आसमान के बराबर जो इसकी औसत है, चौड़ाई है, इसके ताल्लुक से एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर के उसने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, इरशाद बारी ताला और जन्नत जिसकी अर्ज आसमान और जमीन के बराबर है, तो सवाल ये पैदा होता है, या मेरा ये सवाल है कि फिर जहन्नम कहाँ है, जन्नत ही जमीन और आसमान के बराबर है, इतनी बड़ी है, तो फिर जहन्नम कहाँ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने देखा है कि जब रात आती है तो हर चीज को छा जाती है, तो उस वक्त दिन कहाँ होता है। यानी आपने आज से 1450 साल पहले ये कॉन्सेप्ट थी कि जब रात आती है और रात सारी चीज को छा लेती है, उस वक्त दिन कहाँ है, यानी दिन कहीं है, दिन उस वक्त रहता है, कहाँ रहता है। अब आपने ये सवाल, उसने जवाब दिया जहां अल्लाह चाहे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसी तरह जहन्नम भी अल्लाह ताला जहां चाहता है रहे, क्योंकि उस दौर में ये समझा पाना। और वैसे भी अगर आप देखें तफ़सीर इब्न कसीर जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 695, इस तरीके से अगर आप जन्नत के बारे में समझना चाहें, तो जन्नत इल्लीन जो आसमान के ऊपर है, और सिज्जीन जो सातों जमीन के नीचे, इल्लीन सातों आसमान के ऊपर। इसको और समझ सकते हैं सूरह हदीद आयत नंबर 21, अपने रब की बख्शिश और उसकी जन्नत के तरफ एक दूसरे से आगे बढ़ो, जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन की चौड़ाई की तरह है। जन्नत को हासिल करने के ताल्लुक से अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमाया कि एक दूसरे से कंपटीशन करो, आगे बढ़ो, नेकी के काम में एक दूसरे से आगे बढ़ो। हमारा क्या हाल है कि हम नेकी के काम में देखते हैं कि कुछ लोग कर ले उसके बाद हम करते हैं, कुछ लोग हिजाब करने लगे फिर हम कर लेंगे, कुछ लोग दाढ़ी वाले हो जाए फिर हम रख लेंगे, कुछ लोग टखने ऊपर कर ले फिर हम, कुछ लोग नमाज, उसका रिएक्शन देख ले फिर हम करते हैं। जबकि मुस्लिम और अंबिया अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से और सहाबा के ताल्लुक से आप देखें कि वो जल्दबाजी करते हैं नेकी के काम। अव्वल इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अव्वल मुस्लिम, पहला तौबा फरमान, अल्लाह के हुक्म को पहले अमल करना। तो यहाँ पर फरमाया अपने रब की बख्शिश और जन्नत की तरफ एक दूसरे से आगे बढ़ो, जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन की चौड़ाई की तरह है, आसमान और जमीन की चौड़ाई की तरह है, इतनी लंबी है, इतनी चौड़ी। अहले ईमान को इस आमाल साले के तरफ सबकत करना चाहिए, यानी दौड़ना, एक दूसरे से आगे बढ़ना चाहिए, कंपटीशन करना चाहिए, जो अल्लाह की मगफरत का सबब बनती है। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह बयान फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक आमाल सर अंजाम देने में जल्दी करो, नेक काम करने में जल्दी करो, ऐसे फितनों के आने से पहले पहले, यानी ऐसी आजमाइशों के आने से पहले पहले, जो स्याह रात के मुख्तलिफ टुकड़ों की तरह रूनुमा होगी, ऐसी आजमाइशें आएंगी जो काली रात, स्याह रात यानी काली रात की टुकड़ों की तरह छा जाएगी। तब आलम यह होगा कि सुबह को आदमी मोमिन होगा तो शाम को काफिर हो जाए, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर, और वो अपने दीन को दुनिया के मामले में मामूली सामान के एवज बेच दे, यानी दुनिया को दुनिया के मामूली सामान, क्योंकि पूरी दुनिया भी मिल जाए तो आखिरत के सामने मामूली, तो इस दुनिया के लिए वो आखिरत को बेच दे। मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 118। तो ऐसी आजमाइशें आए, इसके पहले पहले नेकी का काम कर। सहाबा इस जन्नत को हासिल करने के लिए किस कदर जल्दी करते थे, उसके ताल्लुक से सिर्फ एक हदीस। सैयदना जाबिर रजी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि अहद वाले दिन एक आदमी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, एक सहाबी रसूल अल्लाह के पास आया, कहा ये बताएं, मतलब जंग चल रही है और आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं ये बताएं, अगर मैं काफिरों के हाथ मारा जाऊं तो मैं कहां जाऊंगा, अगर मैं काफिरों के हाथ मारा जाऊं तो मैं कहां जाऊंगा। आपने फरमाया जन्नत में जाऊं। ये सुनकर उसने अपने हाथ से खजूरों को फेंक दिया और फिर बेबागी से लड़े यहां तक कि वो शहीद हो। गौर करें आप,
कि खजूर खा रहे हैं अपने थैले में से निकाल करके, और इतना भी लेट होना पसंद ना किया कि ये खजूर खत्म हो जाए, उसे वैसे ही छोड़ दिया। और उस जन्नत को हासिल करने के लिए ऐसी जमा मर्दी से मैदान कारजार में लड़े कि वो शहीद हो। अल्लाह, बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया इस रिवायत, ऐसा यकीन आखिरत का, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का कि वो दुनिया जो आने वाली है उस दुनिया का कभी खात्मा नहीं, हमारी दुनिया तो ये बहुत जल्द खत्म होने वाली, पता नहीं हमारी कब्र, और हर रोज हम कब्र के करीब जा रहे हैं, हर रोज कब्र के करीब जा, कल का सूरज पता नहीं हम पर या हमारी कब्र पे तुलू होने वाला, हमारा कफन मार्केट में आ चुका होगा और वो जो डोला है ना वो मस्जिद में रखा होगा, और कब्रिस्तान जा करके देख ले वही कहीं जगह है, इतनी करीब है हम, और वो जो दुनिया आने वाली है वो हमेशा हमेशा की है, और कब्र के अंदर ही देखें आप कितना वक्त रहना, कितने साल गुजरेंगे, और फिर उसके बाद हश्र का मैदान 50,000 साल जो हिसाब व किताब के लिए तैयार किया जाए, और फिर हमेशा हमेशा की जन्नत और जहन्नम, उस जन्नत की तरफ जिसे यकीन होगा वो इसी कोशिश के साथ, इसी जल्दबाजी के साथ उसको हासिल करने की कोशिश करे, नेक काम करने में वो कभी सुस्ती नहीं करे, ये सब असल में कमी यकीन की, जैसा यकीन होगा वैसा अमल होगा। तो ये साहब ये रसूल अपनी खजूरों को खाने का भी वक्त गुजारना नहीं चाहते और नेकी के काम में इस कदर जल्दी किए कि जाकर के शहीद हो। आयत नंबर 134, इस आयत को फिर से देखें, 133 को, और अपने रब की बख्शिश और उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है, जो परहेजगारों के लिए तैयार की गई। वो लोग अब इनके औसाफ बयान किए कि ये परहेजगारों के क्या औसाफ है, या वो जन्नतियों के क्या औसाफ है, उनके क्या सिफात है, क्या क्वालिटी है, क्या सिम्टम्स है उनके, जो जन्नत वाले हैं और उस जन्नत वाले हैं, जो मुत्तकी हैं और तकवा क्या है, दोनों चीज का जवाब। वो लोग जो खुशी और सख्ती में के मौकों पर अल्लाह की राह में खर्च करते और गुस्सा पी जाते, यानी गुस्सा को जाहिर नहीं होने देते, और लोगों को माफ कर देते हैं और अल्लाह नेकोकारों को पसंद फरमाते, फिर देखें, और वो लोग जो खुशी और सख्ती में के मौकों पर अल्लाह की राह में खर्च करते। अक्सर ये देखा गया है कि खुशी में हम अल्लाह रब्बुल इज्जत को भूल जाते हैं, और सख्ती में कोई मुसीबत आती है तो फिर सदका और खैरात करना शुरू कर, ये बीमारी हो गई ये सदका, ये मुसीबत आ गई ये सदका, और खुशी है तो हम भूल गए। लेकिन ये वो उस जन्नत में जो जाने वाले हैं वो खुशी के मौके पर भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं और तंग दस्ती में भी अल्लाह के रास्ते। और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसम खा करके कि माल खर्च करने से कम नहीं होता। कसम क्यों खा रहे हैं? यकीन दिलाने की। और गुस्सा पी जाते हैं, गुस्से को पी जाना यानी गुस्से को जाहिर ना करना, जबकि डॉक्टर्स ये कहते हैं कि गुस्से को जाहिर करो वरना वो अंदर नुकसान करेगा, जाहिर सी बात है, और अगर जाहिर करेंगे तो लोगों को नुकसान होगा, लोग मुतासिर होंगे, लोग परेशान होंगे उस गुस्से की वजह से। गुस्से की वजह से तो इंसान जुल्म करता है किसी के ऊपर, किसी को तकलीफ पहुंचाता है, किसी को मारता है, किसी को खत्म कर देता है। और गुस्सा अगर किए तो लोगों का नुकसान है और ना किए तो अपना नुकसान है, तो करें क्या? अल्लाह सुभान ताला ने उसका एक रास्ता बताया, लोगों को माफ कर, यानी उसको अंदर से भी खत्म कर। तो ये ऐसे, और ये कोई सिफत, कोई मामूली सिफत नहीं कि तंगदस्ती में भी दें, खुशी की हालत में भी अल्लाह को ना भूले और गुस्से को जाहिर ना करें, गुस्से को पी जाए, गुस्से को खत्म कर दें, और खत्म किस सूरत में करें कि माफ करके खत्म करें, कोई अदावत दिल के अंदर ना हो। अल्लाह नेकोकारों को पसंद करता है, अब ये अल्लाह के पसंदीदा बंदों में से हो गए। अब इसकी इस आयत की तफसीर के ताल्लुक से देखें, सूरह बकरा आयत नंबर 274, सूरह बकरा आयत नंबर 274, वो लोग जो अपने माल रातों और दिन छुपे और खुले खर्च करते, ये वो लोग कि दिन हो या रात हो, छुपा हो या जाहिर हो, वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, ये उनकी सिफत। और दूसरा जो अल्लाह ने फरमाया गुस्सा आता है तो उसे पी जाते हैं, इरशाद बारी ताला सूरह शौरा आयत नंबर 42 में अल्लाह फरमाता है, आयत नंबर 43 सूरह शौरा, और बिना शुबा यानी इसमें कोई शक नहीं है कि जो शख्स सब्र करे और माफ कर दे तो बेशक ये यकीनन बड़े हिम्मत के कामों में से, बहुत हिम्मत का काम है। सब्र कब होगा? यानी गुस्से को जब हम पी जाएंगे, यही तो सब्र, और माफ कर दे, उसको अपने अंदर भी नहीं रख रहे हैं, उसके बोझ को अंदर भी नहीं रख रहे, उसे माफ कर दे, ये यकीनन बहुत हिम्मत का काम। अल्लाह ने इसकी तारीफ कर, सूरह शौरा आयत नंबर 37, और वो लोग, यहाँ पर भी मोमिन की सिफत बताई जा रही है, जो बड़े गुनाहों के कामों से भी और बेहयाई से बचते हैं, और जब भी वो गुस्से में होते हैं तो वो उसे माफ कर देते, जब भी गुस्सा होते हैं तो वो माफ कर देते हैं, मतलब किसी के ऊपर अगर गुस्सा आता है तो उसे माफ कर। एक हदीस जो मुत्तफकुन अलैह है, बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत की है, सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह बयान फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहादुर वो नहीं है जो पछाड़ दे, यानी पहलवान वो नहीं है जो पटखनी दे दे, जो मार दे, बल्कि बहादुर वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू कर ले, वो पहलवान, वो ताकतवर जो गुस्से को कंट्रोल कर ले, गुस्से को काबू कर ले। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 6114, मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर
2609 2609 ये है ताकतवर शख्स या पहलवान कि जो गुस्से, और हम क्या समझते हैं कि गुस्से का इजहार कर देना, किसी को मार देना, खत्म कर देना, गिरा देना, ये ताकत। इस सोच को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह बदल। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि आप मुझे वसीयत कीजिए। आपने फरमाया वसीयत कीजिए, किससे कह रहे हैं? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इससे ये पता चला कि हम किसी बड़े उलमा से या उलमा से मिले या अपने उस्ताद से मिले तो उनसे वसीयत कराना चाहिए कि हमारे लिए कोई खास वसीयत और नसीहत फरमाए, और उस्ताद जो है जो हमारी कमजोरी होगी उसके ऊपर हमें नसीहत और वसीयत करते हैं। और उस्ताद से बेहतर और कौन जानता है कि हमारे अंदर क्या कमी है। अक्सर और बेशतर आप देखेंगे कि जब हम उलमा से ये कहते हैं कि आप हमारे लिए वसीयत और नसीहत करें तो वो हमें एक खास चीज की तकवे की नसीहत करें, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी चीजें शामिल होती है। लेकिन जो हमें अच्छी तरह जानते हैं कि इसके अंदर ये एक बिगाड़ है, बुराई है, तो उस चीज की नसीहत करें। तो आप देखेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलग अलग मकाम पर लोगों ने वसीयत करने कहा, तो अलग अलग वसीयत भी की है, आप नसीहत भी की। तो यहाँ पर जब इन्होंने ये सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्वास्त किया कि आप मुझे वसीयत कीजिए, तो आपने फरमाया गुस्सा ना किया। उसने बार बार वसीयत के लिए कहा तो आपने हर बार यही फरमाया गुस्सा ना किया कर, गुस्सा ना किया। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 6116 6116। इस पता बार बार आप नसीहत करें गुस्सा ना कर, क्योंकि यही गुस्सा होता है जो इंसान को शैतान जैसा बना दे, और गुस्सा असल में शैतान की ही तरफ से, और जब वो गुस्से में आता है तो अपना भी नुकसान करता है, लोगों का भी नुकसान। गुस्से में आकर के ही वो जालिम बन जाता, और जब गुस्सा खत्म होता है तब उसे पता चलता है क्या कुछ लुट गया, खत्म हो गया। तो गुस्सा आए तो हम क्या करें, कुछ टिप्स लिख लें या एक हदीस और लिखें। सैयदना मुआज़ बिन अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गुस्सा पी जाए जबकि वो उस पर अमल की कुदरत रखता है, मतलब गुस्सा आया और उस गुस्से को वो उतारने की ताकत रखता है, जैसे बीवी के ऊपर गुस्सा आया उतार सकता है, कुछ बोल सकता है, मार सकता है, अपने गुलाम के ऊपर आया, नौकर के ऊपर आया, बोल सकता है, मार सकता है, तो गुस्सा आया उसको और उस वक्त उसे वो कंट्रोल कर। देखिए गुस्सा दो किस्म से आता है, गुस्से की दो किस्में। एक वो गुस्सा जो हमारी जात या हमारी मिजाज के खिलाफ कोई काम करती है उसमें गुस्सा आता है, यानी हमें किसी ने कुछ गलत कह दिया जो हमारे मिजाज के खिलाफ है, हमारे मिजाज के खिलाफ किसी ने कुछ कर दिया, कह दिया, हमारी शान के खिलाफ कुछ हो गया, तो गुस्सा आता है। इस गुस्से को पीने की बात होती है। और एक गुस्सा आता है जब अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुदूद को पामाल किया जाता है, जब अल्लाह की नाफरमानी की जाती है, जब गुस्सा, तो उस गुस्से को नहीं पीना है, उसको नहीं खत्म करना। उस गुस्से यानी उस जलाल को किस तरीके से खत्म किया जाएगा, बुराई को देखो तो हाथ से हो, वहां पर ऐसा नहीं कि पी करके बैठ नाउज़ुबिल्लाह, ये नहीं है गुस्से का मतलब। तो ये जो जलाल है, ये जो गुस्सा है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी की वजह से आया, तो इसे हाथ से रोकी, इसे जुबान से रोकी, या इसे कम से कम दिल में बुरा जान करके वहां से हट जाए, और ये ईमान का सबसे कमतर। लेकिन ये गुस्सा अब कोई ये समझ ले गुस्से को पीने के ताल्लुक से कि कोई बच्चा नमाज नहीं पढ़ रहा, हमारा बच्चा नमाज नहीं पढ़ रहा और हम गुस्सा आ रहा, तो हम समझे कि नहीं उसको पी लेना ये सवाब का काम, ये बेवकूफी हो जाए। तो मासियत के काम में उसे रोकना है हाथ से, जुबान से, और उसे बुरा जान। लेकिन वो गुस्सा जो हमारी नफसी नफ्स की वजह से आ रहा है, हमारी मर्जी के खिलाफ कोई काम हो रहा है तो आ रहा है, या किसी ने हमारा नुकसान कर दिया तो हमें आ गया, हमें बुरा कह दिया तो आ गया, हमारी मर्जी के खिलाफ कोई काम कर दिया तो आ गया। अब इस गुस्से को ताकत होने के बावजूद, इंतकाम लेने के बावजूद अगर कोई माफ कर देता है, उस ताल्लुक से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गज़ब की जाए जबकि वो उस पर अमल की कुदरत रखता हो, तो अल्लाह ताला उसे कयामत के दिन, अब देखिए दुनिया में तो उसने गुस्सा पी लिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जान ली, और जब हश्र का मैदान होगा, कयामत का दिन होगा, तो सारी मखलूक के सामने अल्लाह सुबहान व तआला उसे बुलाए और उसे इख्तियार देगा कि जन्नत की हूरों में से जिस हूर को चाहे वो पसंद करे। ये एक गुस्से को उसने पी लिया, माफ कर दिया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इतना बड़ा गिफ्ट उसे अता फरमाया। अबू दाऊद हदीस नंबर 4777 4777। गुस्सा आए तो क्या करें, ये शैतान की तरफ से सबसे पहला ये करें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, ए अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूँ शैतान, शैतान से पनाह मांगे। दूसरा पानी पी लें, उस गुस्से को ठंडा करें। तीसरा खामोश हो जाए, जिक्र करना शुरू करें। चौथा जगह छोड़ दें, जैसे हदीस में आता है बैठे हैं तो खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ, यानी जगह को चेंज करें। इसके बाद उस बात को जाने कि ये क्यों आया है, ये शैतान क्यों गालिब, क्या वजह थी, यानी वक्त पर काम नहीं किए थे, काम का प्रेशर आया तो गुस्सा आ गया, वक्त पे असाइनमेंट हल नहीं हुआ तो अब लेट चले गए, गुस्सा, तो उसको वक्त पे ही हल करें। जो काम की वजह से गुस्सा आया है उस काम को अपडेट करें, अपने आप को पहचानें
कि क्यों मैं ऐसा कंट्रोल के बाहर होता हूँ। गिजा का ख्याल रखें, कुछ गिजा ऐसी होती है जो इंसान के अंदर गुस्सा पैदा, खासतौर पर बच्चे जब बुलूगत की उम्र पे आते हैं लड़की, तो उनके अंदर गुस्से की चीज आती है, हार्मोन चेंज हो रहा है। उनकी कैफियत को समझिए, इस बगावत की उम्र को कंट्रोल कैसे करेंगे, दोस्ती करें, तो गुस्से के असबाब को भी जानें और उसको खत्म करने की अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको तौफीक। सूरह नूर आयत नंबर 22 में अल्लाह सुभान तआला ने फरमाया, माफ कर दें और दरगुजर करें, क्या तुम पसंद करते हो कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे। अल्लाह, अगर हम दुनिया वालों को माफ कर दें और दरगुजर करें तो आसमान वाला भी हमारे साथ दरगुजर का मामला, क्या हम नहीं चाहते कि अल्लाह हमें माफ करे। तो किसी ने गलती किया हम माफ कर दें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी गलती को माफ कर दे, कौन नहीं चाहता है। सूरह आराफ आयत नंबर 199 दरगुजर इख्तियार करो, अल्लाह सुभान तआला ने फरमाया कि दरगुजर इख्तियार करो, यानी माफ करना, छोड़ देना, भूल जाना, जाने देना, और नेकी का हुक्म दो और जाहिलों से किनारा करो। एक हदीस जो इमाम तिर्मिजी ने रिवायत किया और उससे मिलती जुलती मुस्लिम ने रिवायत किया, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन बातों की हकीकत पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाते हुए फरमाया, मतलब इन तीन चीजों की हकीकत को बताने के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई, यानी हमें यकीन दिलाया, क्योंकि ऐसी बात है कि अगर रसूल अल्लाह की बात ना होती, दीन की बात ना होती, तो कभी यकीन नहीं आता, लेकिन क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है तो इसमें पूरी तरह यकीन है हर मोमिन। और इस बात की अहमियत को बताने और जतलाने के लिए, इस पर यकीन दिलाने के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा करके इस बात को कि सदका करने से बंदे का माल कम नहीं होता। जाहिर हमें क्या दिख रहा है कि पैसे हैं, उसे हम खर्च कर रहे हैं, खत्म हो रहा है, कम हो रहा है, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के फरमाया कि सदका करने से माल कम नहीं होता, और माफ कर देने से, जैसे किसी से गलती हो गई, हमारे मिजाज के खिलाफ काम उसने कर दिया और हम अगर उसको माफ कर देते हैं तो बजाहिर ऐसा लगता है कि मैं छोटा हो गया, मैं उससे डर गया, मैं उससे कमतर हूँ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माफ कर देने से अल्लाह ताला बंदे की इज्जत में इजाफा फरमाता, उसकी इज्जत कम नहीं होती, उसकी इज्जत को अल्लाह बढ़ाता है माफ। और तीसरी बात आपने फरमाई, जो बंदा सवाल करे तो सवाल करने का दरवाजा खोल दिया जाता है, जो बंदा सवाल करता है यानी मांगता है तो मांगने का दरवाजा खोल दिया और अल्लाह ताला उस पर फकीरी का दरवाजा खोल देता है, फकीर मांगने का दरवाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए खोल दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको मांगने से महफूज कर दे, अल्लाह सिर्फ और सिर्फ तेरे दर का भिखारी बना के, सिर्फ और सिर्फ तेरे दर का मांगने वाला बना के, लोगों से मांगने से हम सबको महफूज कर ले, अल्लाह खर्च करने वाला हमें बना दे। ये तिर्मिजी शरीफ की हदीस है, तिर्मिजी शरीफ हदीस नंबर 2325। मुस्लिम के अल्फाज ये हैं कि जो अल्लाह ताला के लिए तवाज़ो और इंकिसारी का काम ले, मतलब अल्लाह के लिए उसने माफ कर दिया, क्यों माफ कर रहा है वो कि अल्लाह मुझे माफ करे, अल्लाह मुझे इसका अज्र दे, अल्लाह इसके बदले में मुझे पूरी मखलूक के बीच में आवाज देकर के बुलाएगा और मुझे गिफ्ट देगा, इसलिए वो माफ कर रहा है, अपने हक को छोड़ दे रहा है, अपने गुस्से को खत्म कर दे रहा है। तो जो अल्लाह ताला के लिए तवाज़ो यानी झुक जाए, इंकिसारी इख्तियार करे, तो अल्लाह ताला उसे आला मकाम अता फरमाता है, अल्लाह के लिए वो झुक गया अल्लाह उसे आला मकाम अता फरमाता है। ये मुस्लिम शरीफ के अल्फाज है, मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 2588, यानी ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन इसे रिवायत जो है मुस्लिम शरीफ 2588। माफ कर देना इस बात का ताल्लुक इंसान की सोच से है, माफ कर देना इस बात का ताल्लुक इंसान की सोच से, और हमारी सोच डेवलप ही नहीं हो पा रही, हमारी सोच वैसी बनी नहीं पा रही, हमारा शऊर बेदार नहीं हो रहा, हमारी सोच डेवलप नहीं हो रही है ना, हमारा शऊर बेदार नहीं होता, हमारा सोच या कैसे सोचता है, ये हमें नहीं सिखाया गया या हम नहीं सीखना चाह रहे, ये आर्ट ऑफ थिंकिंग, सोचना कैसे आता है या कैसे सीखे हम सोचना, ये जो मैच्योरिटी होती है इसका ताल्लुक सोच से होता है, उम्र से नहीं होता। आप देखेंगे कि कई लोग कम उम्र में मैच्योर हो जाते हैं और कई लोग कई उम्र में जाने के बाद वही बच्चों की जैसी हरकत, वही बच्चों की तरह बातें, उनकी जिंदगी के अंदर कोई मैच्योरिटी नजर नहीं आती। तो इसका ताल्लुक उम्र से नहीं है, इसका ताल्लुक इंसान की सोच से, इंसान की सोच को क्या चीज उभारती है या इंसान की सोच कैसे चेंज होती है, इसके लिए दो पॉइंट लिखे। नंबर एक सीखना और सिखाना, यानी इल्म हासिल करना। जितना ज्यादा हम इल्म हासिल करेंगे हमारा दिमाग उतना ही वसी होगा, हमारा दिमाग उतना ही वसी हो जाता है। जितना मुताला हम करते हैं तो जितना हम मुताला करें वसत भी उस तरह, हमारा दिमाग की भी वसत उसी तरह वसी होगी, हमारा जहन उस तरह खुलेगा। और दूसरा इल्म वालों की सोहबत इख्तियार करें, क्योंकि जिस अंदाज में वो सोचता है वो सोचने का अंदाज हमारा बनेगा, जिस तरह उसका एटीट्यूड होता है, जिस तरह वो सोचता है, जिस तरह उसका अमल होता है उस तरीके, तो सोचना हम उसी तरह सोचने लग जाएंगे जिसके साथ हम रहेंगे, यानी इल्म वालों के साथ हम रहेंगे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरबों की सोच को बदला था, अरब के रहने वालों की सोच को बदला था,
तो उनकी जिंदगी का अंदाज बिल्कुल बदल गया। सोच के ताल्लुक से एक एग्जांपल हम देखते हैं कि मुस्बत जब सोच होती है पॉजिटिव थिंकिंग और मनफी सोच नेगेटिव थिंकिंग, तो हर चीज में वो मनफी चीज निकालता। कोई हादसा हुआ, कोई घर में कुछ चीज हुई, किसी से मुलाकात हुई, तो वो या अपनी जिंदगी के अंदर वो बुराइयों को ही निकालता रहता है, ढूंढता रहता है कि मेरे साथ ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, और ये नाशुक्रापन उसे और तबाही की तरफ ले जाता। लाइन शकर तुम लाजीदन न, शुक्र करोगे और नेमत दो, वही कफर तुम, नाशुक्री नहीं कहा कुफ्र कहा, ये कुफ्र है, तो इससे नेमतों को घटा देंगे, खत्म कर। तो अगर हम नेमत को बचा लेना चाहते हैं और उसको बढ़ाना चाहते तो हमें शुक्रगुजार होना, यानी हमारी सोच बदलनी होगी, मजबूत सोच कि हर हादसे के अंदर हम भलाई का पहलू ढूंढे कि यह हादसा हुआ इससे ये फायदा है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत वो हमारा तकदीर का बनाने वाला है, उसने जो मेरे लिए तय किया, जो सोचा उसने बनाया, उससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता। तो मजबूत सोच इंसान के अंदर कब आएगी, जब उसका वैसा वसी मुताला होगा, पढ़ना पढ़ाना होगा, इल्म की वसत, इंसान के जहन की वसत होती, और ऐसे लोगों के साथ जब वो रहेगा इल्म वाले के साथ, तो उसकी सोच की तरह उसकी सोच। इसके ताल्लुक से एक एग्जांपल देखते हैं। किसी शख्स ने दो मजहबों के लोगों को बुलवाया और एक शख्स के मजहब की किताब उसने सबसे नीचे रख दी और अपने मजहब की और दूसरी किताबें ऊपर रख दी। अब उससे कहता है कि तुम्हें ये किताब कैसी लग रही, हम होंगे तो क्या बोलेंगे, कुरान को तुमने नीचे रख दिया या हमारी हदीस की किताब को नीचे रख दिया और ऊपर अपनी किताबें रख दी। उस शख्स ने जवाब दिया कि बुनियाद मजबूत है, सोच कि तुमने जो सबसे नीचे रखे हो ये बुनियाद बेस ये बहुत मजबूत है। तो सोच इंसान को बदल देती है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरबों की सोच के ऊपर काम किया। वापस आए आयत नंबर 134, और लोग जो खुशी और सख्ती के मौके पर अल्लाह की राह में खर्च करते हैं और गुस्सा पी जाते हैं, यानी गुस्से को अंदर रखना ये भी नुकसान वाला होता है, तो आगे अल्लाह फरमाता है लोगों को माफ कर देते, यानी वहां से भी उसको खत्म कर देते, और अल्लाह नेकोकारों को पसंद करता है। और वो लोग जब कोई बुरा काम कर बैठते हैं या अपने आप पर जुल्म कर गुजरते, यानी ये ऐसे लोग हैं इनसे भी बुरा काम हो जाता है, इनसे भी गुनाह का काम हो जाता है, तो गुनाह के काम होने के बाद दो किस्म के अमल होते, इबलीस से भी नाफरमानी हो गई थी और आदम अलैहिस्सलाम से भी लग्जिश हो गई थी। दो अमल होते हैं गलती करने के बाद, दो अमल होते हैं, एक ये कि उस गलती पर ढिटाई के साथ जम जाना, उसे बुरा ना जानना, सबसे पहले तो ये उसे बुरा ना जानना, और उस बुराई की वजह किसी और को तलाश करना कि उसके वजह से हुआ, और उस अमल पर अड़े रहना, उसके उसको बुरा ना जानना, उसकी माफी ना मांगना, और दूसरा ये होता है कि कोई गलती हो जाए तो उसकी माफी मांगना। तो इंसान नसियान गलतियों का पुतला बनाया गया, इससे गलती होगी, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतर खताकार वो जो तौबा कर ले। तो यहां पे बताया गया फाहिशतुन, उससे कोई फाहिश हो जाए, फाहिश उस गुनाह को कहते हैं जिसका असर दूसरों पर होता है, जैसे गीबत करें तो इसका असर दूसरों पर होता है, शराब पी लें दूसरों पर असर जाएगा क्योंकि उसके बाद बंदा दूसरे काम करेगा, लोग परेशान हो। तो जब इनसे ऐसा कोई गुनाह हो जाता है, और जब वो लोग जब कोई बुरा काम कर बैठते हैं या अपने आप पर जुल्म कर बैठते हैं, तो अल्लाह को याद करते हैं, फिर अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते, और अल्लाह के सिवा कौन गुनाहों को बख्शने वाला है। जब इनसे गलती हो जाती है तो ये अल्लाह को याद करते हैं, मेरे रब मुझसे नाराज हो जाएगा, मैं कैसे उसके सामने हाजिर होऊंगा, इस गुनाह पे अगर अल्लाह ने पकड़ लिया तो दुनिया भी मुझे सजा देगा और आखिरत में भी सजा देगा। वो याद करते हैं अल्लाह को, अल्लाह के कलाम को, अल्लाह के फरमान को, रसूल अल्लाह के फरमान को, कि गुनाह इंसान को किस तरह दुनिया और आखिरत में तबाह करेगा, वो जिक्र अस्कार में डूबते हैं और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत से तौबा इस्तगफार कर, और अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह के सिवा कौन गुनाहों को बख्शने वाला है, यानी अल्लाह बख्शता है फिर उनके गुनाहों को, और वो अपने लिए पर और अपने किए पर जानबूझकर इसरार नहीं करते, जो कर लिए उस पर वो इसरार नहीं करते कि उसी गुनाह पे हठधर्मी इख्तियार करें, बार बार उसी गुनाह को करें, उस पर वो इसरार भी नहीं करते। गुनाह जब बंदा, जैसे मैंने आपको बताया कि गुनाह जब बंदा करता है तो दो अमल उसके बीच में होते हैं, एक बंदा वो होता है जो मोमिन होता है, जो हिदायत याफ्ता होता है, तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ रुजू करता है, तौबा इस्तगफार करता है, अल्लाह से नादिम होता है, शर्मिंदा होता है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत से माफी तलाफी करता है। लेकिन वो बंदा जो हिदायत याफ्ता नहीं है, वो गुरूर करता है, अकड़ जाता है और उसी गुनाह को करता रहता है। इस ताल्लुक से एक बहुत प्यारी हदीस इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत को बयान किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदे ने एक गुनाह किया, फिर अर्ज किया, ए मेरे रब, मैंने एक गुनाह किया है या गुनाह का काम किया है, तू उसे माफ फरमा दे। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाता है, देखिए हम में से कौन ऐसा है जो गुनाह ना करता। तो गुनाह करने के बाद बंदा अगर नादिम होता है, अपने रब के सामने हाजिर होता है और कहता है कि ए मेरे परवरदिगार, मैंने ये गुनाह किया या मैंने ये गुनाह का काम किया है, तो अल्लाह सुबहान व तआला फरमाता है कि मेरे बंदे ने गुनाह किया है, तो क्या उसे ये इल्म है कि उसका एक रब है
जो गुनाह माफ करता है और उसकी वजह से उसकी गिरफ्त करता है। जब बंदा गुनाह करने के बाद रुजू करता है, तौबा करता है, अल्लाह की बारगाह में हाजिर होता है, कहता है अल्लाह मुझसे ये गलती हो गई है, परवरदिगार मुझे माफ कर दे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों से कहता है, ये जानता है किससे कोई रब है, ये जानता है किससे गुनाह हुआ है, मतलब अल्लाह के खिलाफ कोई काम हुआ उसकी मर्जी, और ये जानता है कि ये इसकी पकड़ करेगा, इसलिए माफी मांग रहा है, तो गिरफ्त भी करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों से कहता है मैंने अपने बंदे को माफ, फिर उसने गुनाह का काम किया, फिर दोबारा वो मोमिन जो बंदा है गुनाह का काम किया, यानी गुनाह तो रोजाना हमसे हो रहे हैं, एक गुनाह किया फिर तौबा, फिर दूसरा गुनाह हो गया, फिर तीसरा गुनाह हो गया, फिर कोई और गुनाह हो गया, कभी नमाज छूट गई, कभी जिक्र छूट गया, कभी ना कोई गिबत हो गई, कभी छूट हो गया, कुछ हो गया, तो फिर उससे कोई गुनाह का काम किया, एक और गुनाह किया और अर्ज किया ए मेरे रब मैंने एक गुनाह किया है तू उसे माफ फरमा दे परवरदिगार, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है क्या मेरे बंदे को ये इल्म है, फरिश्तों से कहता है क्या मेरे बंदे को ये इल्म है कि इसका एक रब है जो गुनाह माफ फरमाता है, मतलब इसे इल्म है कि इसका रब है और वो गुनाह माफ फरमाता है और उसकी वजह से गिरफ्त भी फरमाता है, यानी उसकी पकड़ भी करता है, फरिश्तों से कहता है मैंने अपने बंदे को माफ कर, उसने मुझसे माफी मांगा ना, फिर कभी और कुछ दिन के बाद फिर कोई गुनाह हो गया, फिर उसने, फिर हदीस के अल्फाज है, फिर उसने गुनाह का काम किया और एक गुनाह किया और अर्ज किया या रब मैंने एक गुनाह किया तू मेरा ये गुनाह माफ फरमा दे, तो अल्लाह अज़्ज़ुजल फरमाता है मेरे बंदे को ये इल्म है कि उसका एक रब है जो गुनाह माफ फरमाता है और उसकी वजह से उसकी गिरफ्त भी फरमाता है, मैंने अपने बंदे को माफ फरमाया, तीन बार हो गया, फिर चौथी, फिर उसने गुनाह का काम किया, वो कहता है मैंने एक और गुनाह किया है और अर्ज करता है ए मेरे परवरदिगार ए मेरे रब मैंने गुनाह किया है तू गुनाह को माफ फरमा दे, तो अल्लाह ताला फरमाता है ये मेरे बंदे को मालूम है कि उसका एक रब है जो गुनाह को माफ फरमाता है और उसकी बिना पर उसको की गिरफ्त करता है, मैंने तुम्हें गवाह बनाकर कहता हूँ, अल्लाह फरमाता मैं तुम्हें गवाह बनाकर कहता हूँ मैंने अपने बंदे को माफ कर दिया जो चाहे वो अमल करे। मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 2 और सफा नंबर 296। इमाम बुखारी ने भी अपनी सही में इस हदीस को तकरीबन इसी तरह बयान फरमाया है और ये मुत्तफ़िकुन अलैह भी है, बुखारी शरीफ हदीस नंबर 7504, मुस्लिम शरीफ 2758। इससे क्या पता चला कि अल्लाह सुबहान व तआला जब बंदा गुनाह की तौबा करता तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे माफ फरमाता और ऐसे यकीन के साथ वो गुनाह की तौबा करता है। और हदीस देखें जो इमाम मुस्लिम ने लेकर क्या है अपने मुस्लिम में, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह सुबहान व तआला फरमाता है हदीस कुदसी ए मेरे बंदो तुम रात दिन गुनाह करते ही रहो और मैं तमाम गुनाहों को माफ करता रहूं, लिहाजा तुम मुझसे माफी मांगो मैं तुम्हें माफ करूं, तुम मुझसे माफी मांगो मैं तुम्हें माफ। मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 2577। तो माफी क्या चीज है, ये है शर्मिंदगी का नाम, जो गुनाह किए उसमें शर्मिंदगी, गुनाह का दोबारा ना करना का अहद, जिस गुनाह को किए उसको दिल से बुरा जाने, दोबारा ना करने का इरादा करें, अज्म करें और नेकी का काम करना शुरू कर दें, यानी इताअत और फरमाबरदारी करना शुरू करें। तौबा के ताल्लुक से अल्लाह ने आगे फरमाया और वो लोग जब कोई बुराई का काम कर बैठते हैं या अपनी नफ्स पर जुल्म कर गुजरते हैं तो अल्लाह को याद करते फिर अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते। जब ये आयत नाजिल हुई तो इबलीस बहुत रोया और वाकई जाहिर सी बात है कि वो इतना अपना दांव पेश करे, इतना ज्यादा लोगों को गुमराह करने के लिए साजिशें करे और बंदा गुनाह कर ले और फिर वो तौबा करे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ कर देता है, तो इस बात से उसे बहुत तकलीफ हुई और बहुत रोया। तफसीर इब्न कसीर जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 698 और तफसीर अबू अब्दुल रज़्ज़ाक के हवाले से इन्होंने बयान किया। सूरह तौबा में भी आप देखें और नाम ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सूरत का तौबा रख लिया कि तौबा करो और ऐसे ऐसे गुनाह के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शिर्क जैसे गुनाह के ताल्लुक से फरमाया कि अगर ये दुनिया में तौबा कर लेंगे तो उनकी तौबा माफ है। यहाँ पर आप देखें सूरह तौबा की आयत नंबर 104 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया क्या ये लोग नहीं जानते कि बेशक अल्लाह ही अपने बंदों से तौबा कबूल फरमाता है, क्या ये नहीं जानते कि अल्लाह ही उनके बंदों की तौबा को कबूल फरमाता है। सूरह निसा आयत नंबर 110 में अल्लाह फरमाता है और जो शख्स कोई बुरा काम कर बैठे या अपने हक में जुल्म कर ले फिर अल्लाह से बख्शिश मांगे तो अल्लाह को बख्शने वाला मेहरबान पाएगा। किस्म की और भी बहुत सी आयतें, वक्त खत्म हो गया है इसलिए एक हदीस आखिरी में देख लें आप लोग। इमाम अहमद ने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत को बयान किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेंबर पर फरमाया, आप मेंबर पर तशरीफ ले गए और फरमाया तुम रहम करो तुम पर भी रहम किया जाएगा, तुम माफ करो तुम्हें भी माफ किया जाए, उन लोगों के लिए तबाही व बर्बादी है जो बात को सुनते तो हैं मगर उसे याद नहीं रखते, यानी उसे तवज्जो नहीं देते, उसे अमल नहीं करते, याद नहीं रखते, और उन
इसरार करने वालों के लिए भी हलाकत है, उन इसरार करने यानी बार बार करने, उन इसरार करने वालों के लिए भी हलाकत है जो जानते बूझते हुए भी अपने गुनाहों पर इसरार करते, जानते बूझते हुए गुनाह कर रहे हैं फिर गुनाह, फिर वही वाला गुनाह करते, तो जानते बूझते हुए भी इनके लिए भी हलाकत है। मुसनद अहमद जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 165, तफसीर इब्ने कसीर जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 698 और 699। वापस आए आयत नंबर 135, और वो लोग जब कोई बुरा काम कर बैठते हैं या अपने आप पर जुल्म कर गुजरते हैं तो अल्लाह को याद करते हैं, फिर अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते हैं, और अल्लाह के सिवा कौन गुनाह को माफ फरमाने वाला है, और वो अपने किए पर जानबूझकर इसरार नहीं करते, वही लोग हैं जिनका बदला उनके रब के तरफ से बख्शिश है यानी उनके गुनाहों की माफी, और जन्नत के बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहेंगी, उन्हें ऐसी जन्नत अता फरमाई जाएगी जिनके नीचे से नहरें बहती, वो उसमें उस बागात में हमेशा रहेंगे, खालिदीन फी, हमेशा हमेशा रहेंगे, और अमल करने वालों के लिए अल्लाह के यहाँ अच्छा अजर है। फिर बात आखिर में आई अमल करने वालों, बात वहीं से शुरू हुई थी, अमल करने वाले, तो ये दुनिया बकदर मुकद्दर है और आखिरत बकदर मशक्कत है, आखिरत को हमें हासिल करना होगा, जद्दोजहद करना होगा, कोशिश करना होगा, ढूंढना होगा उन आमाल को जिन आमाल से अल्लाह सुबहान तआला खुश होता है, अल्लाह की रजा के काम, और उसकी जल्दबाजी करना होगा, तो उस अमल को करने वाले के लिए जन्नत के बागात हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी हमने पढ़ा समझा उसमें मजीद गौर फिक्र करने की तौफीक अता फरमा, ए खालिक ए मालिक जब तक हमें जिंदा रख, अपने कलाम से नबी मुकर्रम के फरमान से हमें इल्म हासिल करने, उस पे तदब्बुर करने, उस पे इखलास के साथ अमल करने और लोगों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमा, ए खालिक ए मालिक हमारा खात्मा खात्मा बिल खैर फरमा और नेकोकारों के साथ हमारा शुमार फरमा दे, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।